तो फाइनली मैंने अपनी गाड़ी की चैन में मोबिल डलवा लिया है, क्योंकि मेरे पास में चैन लूप अचानक मिली नहीं और चैन क्लीनर भी नहीं मिला। तो इसकी वजह से मैंने जो है इसमें थोड़ा सा मोबिल जो है डलवा लिया था इस जगह पर। अगर आपको भी ऐसे नहीं मिलती है चैन और चैन लूप नहीं मिलती है तो आप इमरजेंसी में जो है हल्की सी मोबिल जो है इसमें पड़वाइए। कम से कम हफ्ते 10 दिन आप बहुत आराम से चल पाएंगे। जब से मैंने डलवा लिया है, गाड़ी बहुत गंदी भी हो चुकी है, जब से मैंने डलवा लिया है तब से जो है गाड़ी में आवाज़ जो है 90% ख़त्म हो गई है। और अभी मैंने मंगवाया है, आ जाए चैन लूप चैन क्लीनर तो वो भी करके दिखाएंगे।